ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸੀ ਟੈਟ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੇਪਰ ਐਮਸੀਕਿਊ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਅੱਛੀ ਬੈਟਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਲਿਸੀ 2020 ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਸ਼ਾਇਦ ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਸੁਧਾਰ ਆਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਨਾਲਿਸਿਸ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਫਰਦਰ ਜੇ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸੀ ਟੈਟ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਏਗਾ ਜਾਂ ਹੋਏ ਉਹ ਹੋਰ ਐਮਸੀਕਿਊ ਕੁਐਸਚਨ ਬੇਸਡ ਕੰਪੀਟੀਟਿਵ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੰਨੇ ਆ ਕਿ ਐਮਸੀਕਿਊ ਕੁਐਸਚਨ ਜਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ ਕੁਝ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮਸੀਕਿਊ ਕੁਐਸਚਨਸ ਬਣਾਣੇ ਜਦ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਇਲੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਿਰਫ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਵਾਇਲੇਟ ਹੋਏ ਆ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਜਦੋਂ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮਿਨੀਮਮ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਨਨ ਆਫ ਦੀਸ ਦਾ ਮਿਨੀਮਮ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਮੈਚਿਓਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਐਮਸੀਕਿਊ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਬਣਾਣੇ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂ ਉਸ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਬੜੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਅਜਿਹੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਨੰਬਰ 1 ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਕੁਐਸਚਨ 7 ਕੁਐਸਚਨ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਪਹਿਲੇ ਸੀਪੀਡੀ ਵਿੱਚ ਸੌਰੀ ਚਾਈਲਡ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਐਂਡ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਫਸਟ ਪੇਪਰ 2 ਮੈਂ ਪੇਪਰ 2 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੇ ਸਾਰੇ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬੇੜਾ ਡਾਊਨ ਗਿਆ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ 7 ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਚ ਹੈ 30 ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਟ ਮੀਨਸ 7 ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਚ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਵਾਇਲੇਟ ਹੋਇਆ ਨਨ ਆਫ ਦੀਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਰਤੇ ਗਏ ਹਨ 5 ਐਮਸੀਕਿਊ ਵਿੱਚ ਵਰਤੇ ਗਏ ਹਨ ਅੱਛਾ ਟੋਟਲ ਇਹ 12 ਕੁਐਸਚਨ ਵਰਤੇ ਹਨ ਸਿੱਧਾ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਵਰਤਣੀ ਜਾਂ ਇਹ ਵਰਤਣੀ ਹੈ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲੀ ਵਰਤਣੀ ਹੁੰਦੀ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਮਸੀਕਿਊ ਸੈਟਰ ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਨਨ ਆਫ ਦੀਸ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਪੂਅਰ ਕੰਸਟਰਕਟਰ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਇਹ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪੂਅਰ ਕੰਸਟਰਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਅੱਛਾ ਕੰਸਟਰਕਟਰ ਹੈ ਐਮਸੀਕਿਊ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਲਗਭਗ ਸਾਰੇ ਆਨਸਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸੀਡੀਪੀ ਪੇਪਰ 2 ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਨਨ ਆਫ ਦੀਸ ਕੋਈ ਵੀ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਮੈਕਸਿਮਮ ਆਨਸਰ ਰਾਈਟ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਇਹ ਜੇ ਇਹ ਤੁੱਕਿਆਂ ਵਾਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਯੂਟਿਊਬ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁੱਕਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਸੋਲਵ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਅੱਛਾ ਨੋਟ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਬੜੇ ਕੇਅਰਫੁਲੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ 3 ਕੁਐਸਚਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨੋਟ ਜਦੋਂ ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਪੇਪਰ ਤੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਬੜੀ ਜਦੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਜਨਰਲੀ ਉਦੋਂ ਨੋਟ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਬੜੀ ਕੇਅਰਫੁਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਵਾਰ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨੋਟ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੇਅਰਲੈਸਲੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਆਨਸਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਪਸ਼ਟ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਨੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬੇਸਡ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬੇਸਡ 0 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ZERO ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਪੂਅਰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸਾਬਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੀ ਸੀਡੀਪੀ ਦੀ ਅੱਛਾ ਡਿਸਟਰਕਟਰ ਬੜੇ ਪੂਅਰ ਨੇ ਡਿਸਟਰਕਟਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੰਨ ਲਓ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ 1 2 3 4 ਇਹ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਗ ਆਨਸਰ ਹੈ ਇਹ ਡਿਸਟਰਕਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਡਿਸਟਰਕਟਰ ਤਾਂ ਅੱਛੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੇ ਇਹ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਲਰਨਰ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੇਪਰ ਇੱਥੇ ਵੇਖੀਏ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੇਪਰ ਵੇਖੋ ਹੂ ਕੁਆਇਨਡ ਦ ਟਰਮ IQ ਐਰਿਕਸਨ ਦਾ ਸਕਿਨਰ ਦਾ ਫਰਾਇਡ ਦਾ ਸਾਫ਼ ਹੈ ਕਿ IQ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਟਰਨ ਹੈ ਸਟਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਨੈਟ ਪਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟਰਮਨ ਪਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਜੇ ਇਹ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕਿ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਜਾਂ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਕੱਟ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਆਲਿਟੀ ਮਾੜੇ ਬਹੁਤ ਮਾੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਬਿਨਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਵੀ ਕਈ ਕੁਐਸਚਨ ਸੋਲਵ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇਕਰ ਅੱਛੇ ਟੀਚਰ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨੇ ਆ ਹਾਂ ਪਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਇਹ ਫਾਇਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਗੱਲ ਅੱਛਾ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੇਬਸ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਬਾਇਸ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਚੋਂ ਇਕੱਲੇ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਵਿੱਚੋਂ 5 ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਹਨ 30 ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ
पांच क्वेश्चन ए पूछे गए हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन मिस दिख रही है, जहां नाम मात्र पूछा गया, बहुत घट पूछा गया है। अच्छा जी तुसी पैडागोजी दे क्वेश्चन भी बहुत घट पूछे गए हैं। सो सिलेबस डिस्ट्रीब्यूशन मेरे ख्याल पेपर सेटर जिथों कुछ आंदा सी माड़ा मोटा किताबां तो दिखदा सी वो देख के पेपर पा दिता गया बड़ी जल्दी दे विच। जेकर सिचुएशन टेस्ट अच्छा मैथ ते एसएसटी विच भी मैथ ते एसएसटी विच पैडागोजी दे सी टेट नूं तुसी देखना होवे तां पैडागोजी दे 10 तो 15 क्वेश्चन आंदे हन, बाकी कंटेंट दे आंदे हन। ठीक सॉरी 10 तो 15 नहीं, ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, लगभग 40% क्वेश्चन, 30-40-50% क्वेश्चन, लेकिन पीएस टेट विच उन्होंने दर्शन ही नहीं हुए उन्होंने। सी टेट दे नाल जे कंपेयर करना हो तां असीं देखते हाँ कि साढ़े मोस्ट ईजी क्वेश्चन भी सी, दो राय नहीं है। अच्छा डिफिकल्ट क्वेश्चन वो सी जिहड़े नॉनसेंस मीनिंगलैस क्वेश्चन सी, क्वेश्चन सेटर नूं कुछ भी नहीं सी पता वो पुछना की चाहता है, उसनों डिफिकल्टी चैलेंजिंग क्वेश्चन मिस सी, जिहड़े रियल थिंकर थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन होण वो पीएस टेट विच मिस सी। कंपेयर करांगे, चार क्वेश्चन है मेरे कोल सी टेट दे पी टेट नाल कंपेयर करांगे। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन है चाइल्ड डेवलपमेंट कैन बी मॉडिफाइड बाय पनिशर्स एंड री इनफोर्सर्स। ठीक पनिशर्स ते री इनफोर्स या पनिशमेंट ते री इनफोर्समेंट नाल तुसी बच्चे का विकास करना है, बच्चा गलत काम करता है तुसी पनिश करते हो, बच्चा अच्छा काम करता है तुसी रिवार्ड करते हो, ये क्वेश्चन है। ये जिहड़ी चीज है ये हेरिडिटी ਜਾਂ ਐਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਨ ਆਫ ਦੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਜਦ ਤੱਕ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੌਜ਼ ਕਰਕੇ। ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਇਹ ਚਾਈਲਡ ਲਰਨ ਦਾ ਨੇਮ ਆਫ ਪਲਾਂਟ ਮੈਟਲ ਐਨੀਮਲ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਗਾਰਡਨਰ ਦੀ ਥਿਊਰੀ ਮੁਤਾਬਕ ਲਿੰਗੁਇਸਟਿਕ ਜਾਂ ਨੈਚੁਰਲਿਸਟਿਕ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਚਾਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਸੀ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਕਿ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਸਿੱਧੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਡਿਲੀਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਐਮਸੀਕਿਊ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਯੈਸ ਨੋ ਨੋਟ ਆਈ, ਸੀ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਅੱਛਾ ਬੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬਾਲ ਨੂੰ ਬਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁੱਟ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਲਮ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਫੜ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਸਿਫੈਲੋਪੋਡਲ ਹੈ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਜਾਂ ਪ੍ਰੈਕਸੀਮਲ ਡਿਸਟਲ ਹੈ। ਠੀਕ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਟਲ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਸੀਟਡ ਚ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਆ, ਇੱਕ ਬੋਟਲ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਟਨ ਲਗਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ, ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਬੋਟਲ ਨੂੰ ਹੈਂਡ ਫੜਨ ਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਬਟਨ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਇਹ ਸਿਫੈਲੋਪੋਡਲ ਹੈ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਕਸੀਮਲ ਡਿਸਟਲ ਹੈ, ਇਹ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਮੈਨੂੰ ਸੀ ਟੈਸਟ ਚੋਂ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਬੈਸਟ ਹੈ, ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਪੂਅਰ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਕੋਗਨੀਟਿਵ ਤੇ ਮੋਟਰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਡੋਲਸੈਂਟ ਤੱਕ ਜਾਂ ਡੈਥ ਤੱਕ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਨਸਰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਆਨਸਰ ਮੈਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਪੀ ਸੀ ਟੈਟ ਦਾ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਦਾ ਅੱਛਾ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਨਾਮ ਮਾਤਰ ਮਿਲੇ ਨੇ। ਜੇ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਕੱਢਣੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ 5% ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, 95% ਪੂਅਰ ਕੈਟਾਗਰੀ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਦੀ। ਨੌਨਸੈਂਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਕਾਫੀ ਨੌਨਸੈਂਸ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪਰਪਸਫੁਲ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰਪਸਫੁਲ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਰਪਸਫੁਲ ਕੁਐਸਚਨ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਟੀਈਟੀ ਕਿਉਂ ਲਾਗੂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਛੇ ਟੀਚਰ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਤੇ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਕਿਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਬਲੂਮ ਦੀ ਟੈਕਸੋਨਮੀ ਤੇ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਦੇ ਟੀਚਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਇਸ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਦੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ 27 ਕੁਐਸਚਨ ਮੈਮਰੀ ਲੈਵਲ ਦੇ ਹੀ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਖਿੱਚ ਧੂ ਕੇ ਜੇ ਮੰਨ ਲਈਏ ਤੇ 3 ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਸੀ ਡੀ ਪੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪੇਪਰ ਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪੇਪਰ 2 ਦੀ, 3 ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਦੇ ਹੈ ਔਰ 0 ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲੈਵਲ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਸੀ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲੈਵਲ ਦਾ ਕੋਈ ਟਾਵਾਂ ਟਾਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੋਸਟਲੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਤੇ ਰਿਮੈਂਬਰਿੰਗ ਲੈਵਲ ਦੇ ਹੈ। ਸੀ ਟੈਟ ਦਾ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਮੀਨਿੰਗਫੁਲ ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹੈ ਜੇ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੀਏ। ਸੋ ਪਰਪਸਫੁਲ ਕਿੱਦਾਂ ਪੇਪਰ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਪਰਪਸ ਸੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੀਚਰ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਲਾਰਜਲੀ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਸੋ ਇਹ ਮੀਨਿੰਗਲੈਸ ਸਭ ਕੁਝ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੈ।
जे एनालिसिस विच कंक्लूजन देने होन एमसीक्यू सेटर जेड़े ने कंस्ट्रक्टर ने सीडीपी नू मेरे ख्याल एक या दो पेपर सेटर ने सेट कीता है जो भी उसके सामने सरफेस नॉलेज सी जिवें कि इंटेलिजेंस दी जो नॉलेज सी उसके क्वेश्चन बना दिते गए जेदी प्याजे दा की क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उस दीयां किन्नीयां स्टेजेस ने बड़ा महान क्वेश्चन है बल्ले बल्ले हो गई है असीं गुड सिलेक्ट करना अच्छा एसएसटी दा जे देखना होवे हालांकि मेरा एनालिसिस इस वीडियो च शामिल नहीं कर रहे हां वक्खरे तौर ते होएगा एसएसटी नूं देखना हुण क्वेश्चन तुसीं कंटेंट दे ही है पेडागोजी दे नहीं है जेड़े भी हैं लेकिन वह जीके लगती है एसएसटी की जीके ही पूछी जा रही है ठीक कोई फैक्टुअल जीके दी एसएसटी की बुक चक्की गई है ये कदों बनिया ये कदों निर्माण होया वगैरह वगैरह इस तरह के क्वेश्चन ही पूछे गए हैं पंजाबी का इदा लगता है एक एक पेपर सेटर ने किया है हाँ पंजाबी की थोड़े कुछ क्वेश्चन अच्छे हैं उसकी मतलब इन्ना डाउन उस नहीं किया जा सकता इस तरह इंग्लिश का भी एक या दो पेपर सेटर है उन्होंने पेपर सैट किए हैं मैथ से भी वध दो जने ने पेपर सैट किया है ठीक है जेकर अलग अलग जने ने ज्यादा भी पेपर सैट किया है तो उन्होंने क्वालिटेटिव डिफरेंस नहीं पाया जा रहा क्वेश्चन दैट इज वाई क्वालिटेटिव सिमिलैरिटी के करके मिनिमम एक या दो जने ने पेपर सैट किया है जी की अच्छी क्वालिटी अच्छा बच्चों ने अगली गल है कई बच्चों ने पाया गया कि उन्होंने 30 तो 50 मिनट पहला ही क्वेश्चन पेपर कर लिया है इट मीनस पेपर सिचुएशन बेस्ड लंबिया स्टेम्स या लंबे ऑप्शन है नहीं सी इट मीनस के जड़ा है थिंकिंग नू स्टिमुलेट नहीं किया गया अच्छा बच्चों ने भी यह गलती की है जो मीनिंगलैस क्वेश्चन से उन्होंने छड़ दिता है इस तरह नहीं करीदा कि पहला करके बैठ जाइए है जो क्वेश्चन मार्क लगाओ ये मैं स्ट्रैटेजी दस्या भी सी वीडियो पूरी इसते कढ़ी सी जो भी तुहाडे को इस तरह लगता है कि बड़ी तेजी नाल अगे वध रहा हाँ तो वो जो डाउटफुल क्वेश्चन है जो भी नॉनसेंस क्वेश्चन है जिते कुछ सोचना पै रहा है फॉर एग्जाम्पल इतने मैं क्वेश्चन एक डिस्कस करता हाँ पहला ही क्वेश्चन है ये देखो विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट ठीक है इतने जो तुम आर्मी दिखाई दे रहा है ठीक आर्मी इट मीनस अडल्ट ते लग रहा है इधर भी आर्मी ते लग रहा है ठीक और इतने तुम प्री स्कूल लग रहा है ये डिफरेंस साफ दस रहा है कॉमन सेंस में तुसी इन्फ्लुएंस कर सकते हो कि ए वाला जो वड्डियां ते टेस्ट लगता है वो ग्रुप हो सकता है छोटे बहुत ज्यादा छोटे बच्चों के कदे ग्रुप टेस्ट लग ही नहीं सकता ना कॉमन सेंस है छोटे बच्चे नूं तो कल्ले कल्ले नूं पुछना पएगा बेटा ए की है बेटा ए की है बेटा तीन ते तीन की हुंदे हन है ना एक एक इंटरव्यू वांगू क्वेश्चन पुछना पएगा और इहदा ए देखो स्केल आ रहा है इत्थे टाइम कढ़िया जा सकता सी तो और जे तुसी राइट आंसर एदे चो जे नहीं पता कोई गलत आंसर लाता तुसी 30-40 मिनट जेहड़े खराब किते हन जां पहला करके बैठ गए हन वो तुहाडा टाइम सी वो रीथिंकिंग हमेशा याद रखना है रीथिंकिंग लई टाइम कढ़ के रखना है जे रीथिंकिंग विच तुहाडे कई क्वेश्चन सही हो जाते हैं एक लड़की ने तो कहती सब तो सौखा सी डी पी मैनू पेपर लगा उसने कहा इंटरव्यू विच ती दे विचों जो राइट की भेजी गई इन्ने क्वेश्चन सही सी क्यों क्योंकि वह सब तो पहला करके बैठ गई 40 मिनट पहला बैठ गई तो 40 मिनट नू यूज किया जा सकता सी वापस चलते हाँ सो कुल मिला के जड़ा ए पेपर की क्वालिटी अच्छी नहीं सी पुअर सी उहदे विच की जिहड़ियां कमियां सन जे उहनां नूं तुसीं जाण लैंदे हो इहनां कमियां नूं ते नैक्सट टाइम तुसीं नैचुरली है कि राइट आंसर ते जल्दी पहुंच सकते हो अगली गल कुछ जिस तरह असीं इह देखे ने पेपर कुछ एक क्वेश्चन दी डिस्कशन कर लैंदे हां अच्छा विलियम स्टर्न एक गल हो गई है अगे चलते हाँ इतने ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है ये कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि पेंटर जड़े ने वो स्पेशल इंटेलिजेंस नू एग्जिबिट करते ने अच्छा देखो कितना ग्रेट क्वेश्चन है कि कितनियां स्टेजेस है पाईया गई अच्छा सीटेट क्वेश्चन की आ रहा है कि कंजर्वेशन एबिलिटी विच बच्चे दे फेल होने का की कारण है
सेंट्रेशन डीसेंट्रेशन ऑप्शन चलो उतने भी इतनी अच्छी ने लेकिन क्वेश्चन फिर भी अच्छे बनाए गए सोचा गया है जेड़े थिंकर ने एमसीक्यू कंस्ट्रक्टर ने लेकिन पीएस कैट विच अजे ही कोई मेहनत नहीं की गई और विच इज स्कोर प्रोग्रेसिव ठीक है मेरे ख्याल बहुत कॉमन मैनू तो लगा नेक्स्ट जे देखना है अच्छा विजुअल डिफेक्ट अखां दा सीधा संबंध है देखो तुक्के लग रहे ने सीधे गैस लग रहे ने इथे विच इज नॉट ते इधर डिसकरेज नेगेटिव ना नेगेटिव मैच हो रहा है बाकी पॉजिटिव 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 किन्नी अजीब गल है मैं ये दस रहा हां कि किन्नी इजीली राइट आंसर ते पहुंच सकदे सी असीं अच्छा मोस्टली लैटिन चो ही होंगे तुक्का भी लग सकता सी लेकिन एक लड़के ने पूछा भी है फ्रेंच नहीं है नहीं लैटिन ही मोर बी एड विच भी तुसी पढ़िया है खैर एक क्वेश्चन सी वेग क्वेश्चन विच रखिया सी नॉनसेंस क्वेश्चन जेड़े पूछने सी वो दसे गए हैं अष्टावक्र दे अष्ट अठ और वक्र विकार जे उसकी स्टोरी उन्हां दी पता है ते के अठ अंगा तो नैचुरली सीधा आंसर मिल रहा है इधर विच कोई वड्डियां सोचण वालियां चीजा नहीं हैं है ना ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है डिस्कस ऑलरेडी हो चुका है अच्छा कंटिन्यूस एनी कंटिन्यू चेंज ये गुड क्वेश्चन है इन्हू गुड क्वेश्चन विच थोड़ा जा रख रहा हमें क्योंकि कंटिन्यू चेंज ते पैटर्न ने कन्फ्यूज कर रहे हैं ये गुड क्वेश्चन है इस गुड क्वेश्चन दे कैटेगरी च इत्थे सोचना पै रहा है ठीक है That is why. According to principle of cephalocaudal, कोई बड़ा question नहीं है. इसमें compare करो एक question CTET दे नाल जिथे एक question नाल एक question ना कि एक बच्चा bottle नू पहला फड़ लेंदा है, बाद विच button लगा लेंदा है, लगाना सीख लेंदा है, ठीक है? एक बच्चा ball में वक्रे वक्रे question हैं. ball throw करनी सीख लेंदा है, फिर वो writing सीखता है, थोड़े time बाद. इट मीन्स तुसी किदा इतो अंदाजा लाना इतने भी औखे क्वेश्चन नहीं है पहला उसका कंट्रोल इत्थे होया है इस हथेली नु यूज किया है और जो लिखना है उस इस पिन पॉइंट नु करना है जे मैं अपनी बाजू इत्थे रखदा हां इट मीन्स सेंटर तो इत्थे इत्थो इत्थे इस डायरेक्शन में जा रही है वो वाली केड़ी है सिफेलोकॉर्डल सिर वाली है असि जानते हां और प्रोक्सिमो डिस्टल सेंटर तो साइडा वालों इधर नु जान वाली जेडी डेवलपमेंट है सो प्रोक्सिमल डिस्टल राइट आंसर है बॉल नु थ्रो कर सकना उधरी हथेली एहे वायु ए आ मसल दा कंट्रोल आ रहा है कोऑर्डिनेशन आ रही है ठीक है राइटिंग विच मेरे आ वाली चीज दा ठीक फाइन मोटर स्किल आ रही है ए एज है सो पेरिफेरल जेडी है सेंटर तो बाउंड्री वालों जेडी डेवलपमेंट होंदी है प्रोक्सिमो डेवलपमेंट है सो इन्हां दे आंसर ओ बनदे हन हालांकि इन्ने औखे क्वेश्चन नहीं कही जा सकते पर पीएस टेट नो बैटर है अच्छा चाइल्ड कैन मॉडिफाई ए क्वेश्चन विच बड़ी हैरानी हो रही है लेकिन ये फंडामेंटल थ्योरी विच इसका आंसर पिया होया है जो पनिशर ते रीइंफोर्समेंट है ना वो बिहेवियरिज्म दा है बिहेवियरिज्म नो एनवायरमेंटलिस्ट क्या जांदा है वाटसन ने की किया सी के गिव मी ए डजन ऑफ चिल्ड्रन इन्फेंट हेल्दी है ना मेनू एक दर्जन हेल्दी बच्चे दियो ते मैं 20 साल बाद जो डॉक्टर चाहोगे डॉक्टर भिखारी चाहोगे भिखारी मिल जाएगा सो एना वो किस तरह कहता कि मैं उन्होंने पनिशमेंट ते रीइनफोर्समेंट नाल ही मॉडिफाई कर लेना है सो एनवायरमेंट इधर विच मोस्ट डोमिनेट कर रहा है अदरवाइज कंफ्यूजन की है इवन यूट्यूब वाले भी इधर दोनों विच कंफ्यूज ने हेरिडिटी तो सब नु पता है देखो पी सी टेट विच भी ये कमजोरी है कि अच्छे डिस्ट्रक्टर बनते नहीं है ये पहले डिलीट हो गया नन ऑफ दीज भी पहले डिलीट हो गया दो ही ऑप्शन बचते हैं वो थिंकिंग स्टिमुलेट करते हैं अच्छा क्वेश्चन की है चार ऑप्शन कहते न्यूजीलैंड फिनलैंड अमेरिका का क्वेश्चन पढ़ के देखियो चार ही ऑप्शन तो खिंच लेंगे ठीक सो इस तरह के चैलेंजिंग क्वेश्चन हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट मोटर डेवलपमेंट क्यों तुसी कित्थे कंफ्यूज हो सकते हो कॉग्निटिव डेवलपमेंट तुसी प्याजे की थ्योरी च कंफ्यूज हो सकते हो
कि प्याजे ने कहा कि उसने मिड अडोलसेंट तक अपने बच्चों ने क्या क्या से ना एबस्ट्रैक्ट थिंकिंग 16 साल तक 15 साल तक डिवेलप हो जाती है, हाइपोथेटिकल डिडक्टिव थिंकिंग जी है 15-16 साल तक डिवेलप होती है। इसका मतलब यह नहीं है कि बाद में डिवेलपमेंट खत्म हो जाती है। हाँ, उसकी थ्यूरी इतने खत्म हो जाती है, उसने इस तो बाद सैंपल नहीं लिया, पर थिंकिंग तो कंटिन्यू है। तो थिंकिंग जी है क्रिएटिविटी लैवल है, थोड़ी लिटरल थिंकिंग है, वो कंटिन्यू डिवेलप होती रहती है। मोटर डिवेलपमेंट की लेंगे हो, मसल है, थोड़ी स्पीड है, थोड़े मसल की कोआर्डीनेशन है, थोड़े एक्शन है। हाँ, तुम 40 साल के भी कुछ नवे एक्शन नवे मोटर डिवेलपमेंट वो सारा कुछ पॉसिबल है। सो ये अडोलसेंट च कन्फ्यूजन सी, लेकिन ये लाइफ स्पैन वाल जा रहा है कि लाइफ स्पैन जी डिवेलपमेंट। ये चैलेंजिंग क्वेश्चन है, मैं इसलिए डिस्कस किए हैं कि इस तरह की तैयारी तुम्हें करनी चाहिए, इस तरह सोचा जाना है, इस तरह तुम आंसर लग सकते हो। ठीक, ते कुल मिला के ये नहीं चल रहा। हाँ, चल रहा है, ओके। इस तो इलावा असि क्वेश्चन जड़े हैं लैंग्वेज असि जानते हैं वेरी ईजी, वाइकोस्की का ही लैंग्वेज ते कल्चर। ठीक, विच टाइप वी यूज इंटेंशनल प्लान, गुड क्वेश्चन। दो गुड क्वेश्चन मिले हैं हम तक, इस मनिया जा सकता है। इंटेंशनल से सारे कंफ्यूज हो गए सी, इंटेंशनल मीन तुसी जड़ा प्लानिंग नाल कर रहे हो। ठीक, नेक्स्ट है, ओके, एक क्वेश्चन कंफ्यूजिंग क्वेश्चन पूछना की चाहते हैं, नॉनसेंस क्वेश्चन भी रख सकते हैं, जहां इन्हें क्लियर करना चाहिए ही, उन्हें लिए स्टेम दोबारा बनानी चाहिए है। अच्छा, आउट ऑफ फॉलोइंग विच इज नॉट ऑर्थोपेडिक, ये भी एवरेज क्वेश्चन है। ठीक है, सो ये क्वेश्चन जनशाला तुक्के लगने वाला सीधा क्वेश्चन है। ठीक, थॉट एंड लैंग्वेज, लैंग्वेज फिर रिपीटेड क्वेश्चन सेम, देखो उत्ते भी लैंग्वेज का क्वेश्चन आया, नीचे फिर लैंग्वेज का क्वेश्चन आ गया। हाँ, ये बिलो एवरेज या बिलो एवरेज क्वेश्चन है, गलटन असं जानते हैं राइट आंसर। सो इन कमिया तो तुम सीख सकते हो। दूसरा एक सुजैशन है कि तुम जो पीटर दे चुके हो, कोई होर एग्जाम अगे तो देना चाहते हो, एक डायरी विच इस पेपर विच जो कीतियां गई गलतियां हैं, इस जो वीकनेसिस हैं, जो इंप्रूवमेंट तुसी कर सकते हो, जो तुसी तुहाडे साथी किसी ने अच्छा किया सी, जो तुसी इस विच स्ट्रैटेजी लर्न की है, इन्हां दे उत्तर लिख लो, नहीं तो एक ऑडियो रिकॉर्डिंग इसकी कर लो। ये रिफ्लैक्शन जो नैक्सट पेपर दोगे वो रिफ्लैक्शन ये उत्तर दोबारा पढ़ के जाना, थोड़ी इंप्रूवमेंट 5-10 मार्क्स इसे तरह बढ़ जाएंगे। असं इस तरह की स्ट्रैटेजी नहीं अपलाई करते, दैट इज वाई अस पिछे रह जाते हैं। किसी तरह का कोई सुजैशन देना हो कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। थैंक यू।